लोग। तो आज हम खेलने लगे हैं कार पार्किंग। तो ये मेरी BMW है। तो अब मैं करने लगा इसको मॉडिफाई करना हमने। वाओ क्या साउंड है, माय गॉडनेस, ओ माय गॉड, तगड़ा साउंड है। एंड नहीं, ये सब तो हम उतारेंगे नहीं, तो ये मैंने बड़ी मेहनत से किया था। उसमें मुझे 2 घंटा लगा था। ठीक है, और अब हम करने लगे हैं। ये तो बिल्कुल सही काम किया इसने, उसके पास था। ओह माय गॉड। ठीक है, तो अब मैं इसका रिम में इसके वाइट रखता हूँ, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे लगते हैं वाइट कलर में। वाइट कलर इज मेरा फेवरेट। अब थोड़ा सा नीचे कर दिया हमने। एंड तो गाइस आपने देख लिया होगा। अब मैं वॉल्स सही है, हेडलाइट में रेड लगती है ना अच्छी, फुल डाइन आंखें, इसके शॉक्स इंस्पेक्शन नीचे करा लेते हैं। बहुत गंदा साउंड दे रही है। आपको साउंड की आवाज आ रही है तो देख सकते हैं। ओ तो अभी हम करने लगे हैं सेव इसको, कि अब इसकी हम देखेंगे टॉप स्पीड। हाईवे पे चेक कर देंगे ना, हाईवे पे, क्योंकि वहाँ पे ना बंदे होते हैं, ठीक है ना, कुछ भी नहीं होता वहाँ पे सही हो सकती है हमारी टॉप स्पीडिंग। तो चल रहे हैं हाईवे पे, हमने किया। तो अब ये थोड़ी देर लोडिंग शोडिंग होगी। उसके बाद जहाँ पे आपको फिर ब्लू कलर का कुछ वाइट और ब्लू कलर का नज़र आएगा, फिर उसके बाद फिर हो जाएगी ठीक है। और यहाँ पे लिखा आ जाएगा कुछ ठीक है, स्टार्टिंग कुछ होने लग स्टार्ट हो जाएगी। बाद में फिर मैं ऐसे करूँगा। बाद में फिर अब उसके बाद फिर हमने करना जो है, उसके बाद हमने करनी है उसकी टॉप स्पीड। उसके बाद आपको दिखाएंगे BMW की ड्रिफ्टिंग। तो आगे लगे हैं वो, जल्दी कर जाना, तो देर लगाते हैं जना। ये देखो आ गया। ओह माय गॉड, बड़ा गंदा साउंड है। कैसे तो पहचानी से लग रही है मुझे कोई। वो तो साउंडिंग यहाँ से हमने इसको याद किया। ओह माय गॉड, इसका पहला गेट भी चेक करेंगे ना, अभी नहीं करेंगे, अभी तो हमने टॉप स्पीड करनी है। वहाँ पे जाएगा वाइस, बेहतर ये है यहाँ से चलता है। और यहाँ से भी स्पीडिंग हो जाएगी टेस्ट। ये करेगा हमने ये। बस मुझे तो ये बहुत अच्छी गाड़ियाँ। CPM ओह नई एजुकेशन है ना, पता नहीं है। ये देखो गाइस कितनी स्पीड में भगा रहा हूँ मैं। इन्हीं की तरह ऑन कर दी हमने गाइस। फुल पावर टू पावर है गाइस, रुक गया लगता है। ओह शिट मैन, ओह शिट, आगे से कुछ भी नहीं हुआ ना, बैक साइड से कुछ हुआ, पीछे से हमारा लॉस हो गया, यहाँ से हो गया। पर चलता है इतना यार। ओह माय गॉड, ड्रिफ्ट मोड ऑन है। हमने किया है WAD पे। गलती से ड्रिफ्ट मोड ऑन किया, वो स्लिप हो गया, टायर करके ठुक गया मैं। इतना तो चलता है। अभी हमने फ्यूज दिलाना है, रिपेयर कराते हैं अभी इसको, फिर बाद में टॉप स्पीडिंग। गाइस इसमें बंदा आएगा। अच्छा यही है बस, मैंने आपको कहा है ना, 1-2 ही आते हैं। एक मैं हूँ, दूसरा वो है, बस 2 प्लेयर हैं। 20 में से 2 प्लेयर, 18 अभी भी रहते हैं गाइस।
18 अब मैं ऐसे नहीं कर सकता ना। एक बॉल पे 6 मारूं तो छक्का हो गया। 6 ही हो गया। 8 हो मतलब कि 8 हो गया। फिर एक और छक्का मारूं फिर 14 हो गया। एक और छक्का मारूं फिर 20 हो गया। 3 छक्का लगातार तो नहीं मार सकते। वैसे मैंने ना गलती कर दी। ये जो है ना ये देखो पट्टा ही हुआ है। ये मेरे से कुछ पी मार रहा है। कैसे से रेस करें। ये भी हम फ्यूल लगा रहे हैं अपनी गाड़ी का। तो कैसे मूवमेंट में बताना है मेरी गाड़ी कैसी अच्छी है बहुत। क्या 10 में से कितना रेट करेंगे आप इसको बताएं। ये देखें ये अपने से गैस लॉक कर दिया हमने। गैस देखा बैठ गया अपने वहाँ पे। टैंक इज फुल 48। गैस इससे रेस करनी है करेंगे। 10 मिनट में पहुँच रहा हूँ। मैं इतनी स्पीड में भागूंगा ना उसकी नानी याद। गाइस वो ट्रांसफॉर्मर्स की थी वो तो हमने नेक्स्ट करने लगे थे। वो हम इंशाल्लाह करेंगे कोई ना परसों के करें ट्यूसडे का आपको मंडे वाले दिन। नो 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 साउंड के लिए आप क्या चाहिए ब्रेक मार के सीधा छोड़े ये रुक गई है। बन चुकी है बस यहाँ से कर लेते हैं। वो फिर आपको पता है टिकट देनी पड़ती है हमें और हम पैसे क्यों खर्च करें। सही आइडिया ना। चल रहे हैं बस तेरी हो रही है बहुत डर सा लग रहा है। पहली बारी कर रहा हूँ टॉप स्पीड गाड़ियों की। मैं मोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। ओह गाइस देखा चलो इतनी खैर है। देख रहे हो गाइस मैं हम देखे गाड़ी कुछ भी नहीं हो पाएगा। देखो कुछ भी नहीं हुआ ना। इतनी आपने छक्के मारे हैं टूकी नहीं है तो स्टक हो जाता ना। वो पता नहीं गेम का फायदा गेम का मसला। हाँ चोट लग गया ना तभी कह रहा हूँ। हाँ गाइस आपने उस वाली वीडियो पे 8 व्यूज दिए 6 तो हैं शर्म नहीं आती आप लोगों को। मैं आपको कट्टी हो गया। हाँ चलो इसमें व्यूज आ गए हैं आ गया। मैं वीडियो डाल देता मैंने देखा ही नहीं है बाद में अभी चेक किया। आप भी देख लो अपने काम आप। एक गाइस यहाँ पे भी ठुक गए हम ठुके नहीं है मतलब अभी तो 300 तक गई है। ओह माय गॉड इसको मुझे यहाँ भी करना पड़ रहा है। बस 3 बंदे आ गए। हाँ अच्छा ये अपनी नई गाड़ी पर ऐसे एक्सचेंज करने की कोशिश करते हैं। नाले मैं क्या करूँ। मैंने इसको कहा तो है वैसे मैंने गाइस इसमें मज़ा नहीं आ रहा। हम जा रहे हैं सिटी पे आपको दिखाएंगे रेसिंग रेसिंग करेंगे। यहाँ पे 3 ही बंदे क्या करेंगे। आने वाले हैं आगे तो इसको हुआ हुआ है ना। ये देखें मेरा चेक द स्पीड भी हुआ है बैट भी हुई है। ड्रिफ्टिंग की मैंने 44 की या 80 का उन्होंने दिया। मैं 200 में मैंने मारी हुई है हुई नहीं आपके सामने नहीं हूँ। देखें देखो देखें कहीं से भी पल आ जाए। ये रखा पल ये देखें गाइस पल आ गया। ये कैसे ये हुआ ना सही। इस बंदे के काम चेक कर लो।
मेरे बंदी what is something bago bago digi digi bam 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 सिटी। उसमें हमारे पास बहुत सारे मैप हैं पर हम तो सिटी क्या हाईवे चूज करते हैं। अभी तक पता नहीं हम कहाँ आए क्यों नहीं है। जब मतलब कि वो आ जाएगा ना तो फिर आवाज गाड़ी की बंद हो जाएगी तो फिर बाद में फिर हम थोड़े बहुत क्लोज ही होंगे। टन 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 उस देर आपको मैं फिर और बताता हूँ। इसी टीम हमने रेस करनी है बहुत सारी और वो करनी है मतलब कि क्या कहते हैं ड्रिफ्टिंग टॉप स्पीड तो वही नहीं वो फिर हम मतलब कि गाँव फार्मर्स नहीं बना लेंगे फिर इसकी वही टॉप स्पीड कर लेंगे। वो पता नहीं हमारे पास अच्छी गाड़ी आ जाए फिर एक्सचेंज भी कर सकते हैं। आपके सामने मैंने अभी एक्सचेंज करने की कोशिश की थी उसने कहा था नोट कार नोट से तो मैंने कहा था मैंने आपके सामने किया मैंने तुझे कहा बाद में कहा था हाँ मैंने कहा था। ये देखिए इसमें बहुत सारे बंदे हैं जैसे कि देख सकते हैं उन्होंने मैसेज किया मुझे बातें करी जा रही हैं। देखें जैसे ये बंदा आगे जैसे है ये देखें मैं भगाऊंगा इसको। गाड़ी की क्या साउंड है रेस लगाएंगे पहले ड्रिफ्टिंग को संभाल लेते ना सब करें ड्रिफ्टिंग मॉडर्न ये देखो 1 मान 2 अब मैंने ऑन कर दिया। ठीक है स्मोक ऑन है। मैं अब निकालूंगा अपना ड्रोन किधर गया मेरा ये रहा ड्रोन ये देखो गाइस। हाँ बैटरी थोड़ी सी कम ही है देखो लेवल है। गाइस धुआं चेक कर सकते हैं आप स्मोक चेक कर सकते हैं। नो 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 नीचे आऊंगा मैं। गाड़ी आई जा रही है। ये तो हमने वो कर दिया। अब हम करेंगे सेल्फ ड्रिफ्टिंग का स्वाद। एक और कर लेते हैं ड्रोन शूट लेवल है। वो देखिए पुलिस लाइट है आए जाए फिर आपको दिखाएंगे कितना हमारी गाड़ी ने डार्क सर्कल बना दिया है का। लेवल चाचू बाबू कैसी ड्रिफ्टिंग लग रही है अच्छी ड्रिफ्टिंग है। वो देखो गाइस स्मोक में गाड़ी नजर ही नहीं आ रही। इसमें टेंशन ना लो टायर नहीं फटते हैं। गाइस बहुत ज़्यादा ड्रिफ्टिंग हो गई है। अब आपको दिखाते हैं रेसिंग। ये देखिए हमारी गाड़ी ने इतना सारा ड्रिफ्टिंग किया पूरी परफेक्ट नेट नंबर परफेक्ट। यहाँ से आपको मैं भगा के दिखाता हूँ जैसे ना इसके साथ ही मर्सिडीज है। आपको तो पता ही है BMW और मर्सिडीज की कितनी है तो मन टक्कर कैसे मारी वो तो अब हमने किया नो बच्चा पहले ही डर गया ओह माय गॉड तो पलटी नहीं है पर से भागले
भागले भागले, इसके साथ रेस लगाते हैं। अबे बड़े मार ले भाई, फुल हैवी हैवी। गाइस वो तो मैंने हाईवे में, आपको पता ही है मेरी गाड़ी छूट गई थी। यहाँ पे आप बताएंगे एक भी नहीं छूटी मेरी। हाईवे का उन्होंने मैप ही चेंज कर दिया, समझ नहीं आनी है। क्या कर रहे हैं देखिए, इसमें कितनी सारियां खड़ी हैं यहाँ पे। सबका साउंड आ जा रहा है मुझे। दूसरा ये देख ला, नहीं देखा। खाली टी पता नहीं लिखा था। रेसिंग ही नहीं हो रही गाइस। माय गॉड गाइस, अपन के साथ होगी ना मैं बड़ा पछताऊं जाऊंगा। इसके साथ तो लगता है होने लगेगा। पता नहीं किसने मुझे फ्रेंड की भेज दिया। फ्रेंड अब बनाए का नाम है, मैंने तो नहीं बनाया। गाइस रेस होगी, यस। गाइस रेस जीतने वाला मैं। गाइस टेढ़ी होगी गाड़ी मेरी। गाइस कौन जीता पता है? गाइस मैं हार गया। गाइस पर मैं जीता हूँ गाइस। यस गाइस मैं जीता हूँ, ये देखें आ गया। किधर है देखे ना गाइस, कितना कलवा में नजर ही नहीं आ रहा मुझे। सब करे गाइस। गाइस अब उस पे सेट हो गया पता है। इंजन मैं भी इंजन गरम कर दिया मैंने। दोनों की गाड़ियां खड़ी हुई हैं मैप पे तो। गाइस हो रहे ही नहीं है। पेंडू मुंशाना पता नहीं किधर रह गया। स्पीड मारने की कोशिश कर रहा हूँ, आ रहे नहीं। आजा बस पड़ा मारो उसको। मेरे भाई में पैसे लगा रहा है। और चले गया गली ही कर गया गाइला। इसके साथ रेस लगा लेते हैं थोड़ी। साइड पर है काम करा खराब करा। पहले ही डर गया सी मैंने पता सी। चलो यार तो गाइस रेस भी उस वक्त ही कर लेंगे जब जब मतलब कि हमने वो भी तो स्पीड टेस्ट भी तो करनी है ना। तो गाइस 16 नो नो। तो अब इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। तो लाइक सब्सक्राइब कर देना, व्यूज़ देना, ठीक है बहुत ज़्यादा करना है। तो कैसी आपको वीडियो अच्छी लगी तो
अल्लाह हाफिज़, बाय।